देखिए सेल्फ स्विच को जैसे ही पुशअप करे क्रैक क्रैक का काफी ज्यादा इंजन से नॉइज आ रहा है। तो गाइस फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो ये है मेरे पास, देखिए Yamaha R15 वर्जन 4 है और इस बाइक का जो है सेल्फ स्टार्टिंग में काफी इशू है। सेल्फ स्विच को जैसे ही पुशअप करे क्रैक क्रैक का काफी ज्यादा इंजन से नॉइज आ रहा है और सेल्फ इतना करंट दबाया इतना दबाया फिर भी बाइक स्टार्ट नहीं हुआ। लेकिन धक्का देकर बाइक को स्टार्ट करके हमारे वर्कशॉप पे लाया है और बाइक का बैटरी डाउन हो गया था। अभी हम चेकअप करने के लिए यहाँ पे क्या कि बाइक में न्यू बैटरी इंस्टॉल किए हैं और अभी देखिए सेल्फ से जैसे स्टार्ट करते इंजन से अजीब सा साउंड आ रहा है। देखिए साउंड आ रहा है काफी हरहराहट का। आप देख लिए जैसे ही सेल्फ स्विच को पुशअप कर रहे हैं इंजन से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। देख रहे हरहराहट का काफी साउंड आ रहा है इंजन से। तो मुझे लग रहा है इस बाइक का या तो सेल्फ पिनियन खराब है या सेल्फ पिनियन का दांता घिस गया है या हो सकता है सेल्फ वायरिंग भी टूट सकता है। वो तो पता चलेगा इस बाइक का मैग्नेट कवर को ओपन करने के बाद ही। तो चलिए फटाफट से बाइक का हम मैग्नेट कवर को करते हैं ओपन और देखते हैं सेल्फ में क्या प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से कई बार होता है ऐसे कि सेल्फ से साउंड आते रहते हैं तो इंजन मूव करता है, लेकिन इस बाइक में सेल्फ से काफी नॉइज आ रहा है, सेल्फ से काफी साउंड आ रहा है। सेल्फ वायरिंग के पीछे में जो 5 नंबर एल की बोल्ट लगा रहता है वो बोल्ट कई बार टूट जाता है झटका पड़ने की वजह से, जिसकी वजह से इंजन मूव नहीं करते रहता है, इंजन मूव नहीं कर पाता है। वो तो पता चलेगा इस मैग्नेट कवर को ओपन करने के बाद ही। तो चलिए फटाफट से बाइक का हम मैग्नेट कवर को कर लेते हैं ओपन। इसके लिए फुल असेंबली फाइबर को करना पड़ेगा ओपन। तो गाइस देखिए बाइक का मैग्नेट कवर को ओपन कर लिए। अब चलिए हम इंजन को थोड़ा मूव करके आप लोगों को दिखला साउंड कहाँ से आ रहा है, क्योंकि इस बाइक में सेल्फ वायरिंग जो है टूटा नहीं है। सेल्फ वायरिंग में जो देखिए 3 जो बोल्ट लगा है यही बोल्ट कई बार टूट जाता है, लेकिन इस बाइक में सेल्फ वायरिंग का बोल्ट नहीं टूटा है। हम देखते हैं सेल्फ को मूव कर। देखिए इंजन परफेक्ट मूव कर रहा है अभी, लेकिन बाइक इंजन मूव होने के बाद भी बाइक पहले स्टार्ट नहीं हो रहा था। को सेटिंग करके देखते हैं बाइक को स्टार्ट करके स्टार्ट हो रहा है नहीं। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं बाइक का इस जो है सेल्फ इसका डेड कर गया है, सेल्फ से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा था। अभी क्या करेंगे सबसे पहले फटाफट से पहले हम बाइक का सेल्फ को ओपन करेंगे। देखिए अभी साउंड रिमूव होगा, देखिए साउंड आने लगता है। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि इस बाइक का सेल्फ के अंदर में जो बूस्ट लगा रहता है सेल्फ का बूस्ट कट गया, जिसके वजह से सेल्फ से कराक कराक का नॉइज आते रहता है। और सेल्फ पिनियन को यहाँ से हम बाहर निकाल लिए स्पिन को, सेल्फ से पिनियन का कनेक्टिविटी डिस्कनेक्ट हो गया। अब चलिए सेल्फ को हम मूव करके देखते हैं। देखिए सेल्फ काफी ज्यादा साउंड कर रहा है। देख लिए सेल्फ से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है। तो कहीं ना कहीं बाइक में सेल्फ में प्रॉब्लम आ गया है। नहीं इस बाइक का सेल्फ वन वे टूटा है, नहीं वायरिंग टूटा, लेकिन साउंड ही ऐसा आ रहा था इंजन का जैसे लग रहा है कि सेल्फ वन वे टूट गया। और ज्यादातर R15 में सेल्फ वन वे टूटता भी है, जिसपे हमने काफी ऑलरेडी वीडियो भी बना रखे हैं। सेल्फ को तो हम ओपन कर लिया। अब देखिए सेल्फ को थोड़ा मूव करके यहाँ पे दिखला रहे हैं। देखिए बाइक का सेल्फ जो है काफी गर्म है, क्योंकि तुरंत हिट कर जाता है सेल्फ भी। अभी देखिए इसको मूव कर रहे हैं, देखिए कितना साउंड कर रहा है सेल्फ। देखिए सेल्फ से काफी ज्यादा नॉइज आ रहा है कराक कराक का। कहीं ना कहीं सेल्फ के अंदर में जो बूस्ट लगा है वायरिंग लगा वो मुझे लग रहा है कि इसका खराब हो गया है और सेल्फ लोड ले लेता है, यानी कि जैसे इंजन का लोड पड़ता है तो सेल्फ हीट होकर के इंजन को मूव करने का प्रक्रिया जो है बंद कर देता है। तो अभी चलिए फटाफट से एक बार हम सेल्फ असेंबल को ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। हो सका तो सेल्फ असेंबल कहीं रिप्लेस न करना पड़े इस बाइक को। हीट है कि सेल्फ को कपड़ा लेकर पकड़े कपड़ा तक हीट कर रहा है यहाँ पे। अब चलिए सेल्फ असेंबल को पहले हम दोनों बोल्ट को ओपन करते हैं यहाँ से, देखते हैं सेल्फ के अंदर क्या इशू आ गया है। अब ये कुछ ठंडा हो गया और ये इसके अंदर देखिए बूस्ट, ये जो आप देख रहे हैं ना बूस्ट, यही बूस्ट लगा है जो कि इस पॉइंट में टाइट से सेटिंग रहता है, बिल्कुल थोड़ा प्ले रहता है। लेकिन बूस्ट सेल्फ स्टार्ट होते होते क्या हुआ देखिए यहाँ पे बूस्ट इसका कट चुका है, जो कि बॉडी के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा फ्री प्ले है। देखिए ये काफ़ी ये फ्री प्ले आ गया बूस्ट के अंदर, जिसकी वजह से सेल्फ से इतना हरहराहट का साउंड आ रहा था, जैसे लग रहा था कि इंजन के अंदर कोई पार्ट टूट गया। बट इंजन के अंदर कोई पार्ट नहीं टूटा था,
सेल्फ वायरिंग और सब परफेक्ट सही है। मेन है कि सेल्फ जो मोटर है ना, इसके अंदर वाला बूस्ट जो है काफ़ी घिस गया, क्योंकि बूस्ट जो है पीतल का बूस्ट रहता है और बूस्ट जो है काफ़ी स्पीड में घिसता है, क्योंकि एल्युमिनियम काफ़ी ज़्यादा घिसता है और क्योंकि पीतल वाला ये बूस्ट है और ये बूस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा घिसता है और यही बूस्ट घिसने की वजह से सेल्फ से काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो अभी चलिए फटाफट से या तो लेथ वाले भाई के पास जाकर के इस बूस्ट को आप रिप्लेस करवा दीजिए, जिस साइज का जो पॉइंट है इसी साइज का इसमें बूस्ट बना करके सेटिंग कर देगा, या नहीं तो सेल्फ असेंबल रिप्लेस कीजिए। बूस्ट बनवाइएगा तो 200 से 250 में काम बन जाएगा। अगर इस बाइक का सेल्फ असेंबल रिप्लेस कीजिएगा तो वही 2000-2200 का सेल्फ मोटर असेंबल आएगा, जिसमें आपको काफ़ी अधिक बजट लग जाता है। सेल्फ वैसे भी परफेक्ट चाहिए है। तो फिलहाल चलिए कलेंट बोला है, इसका हम बूस्ट बनवाएंगे। चलिए जब तक बूस्ट बनवा करके लाता है लेथ पर से, तब तक हम क्या करेंगे, ये मैग्नेट वाले सभी पार्ट को हम फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए, ये जो सेल्फ जो था R15 V4 है, चाहे V2 है या फिर V3 है, इन सभी बाइक में अगर सेल्फ से इस तरह से साउंड आ रहा है कराक कराक का, तो आप देखिए यहाँ पे यही जो सेल्फ का जो बूस्ट था, ये बूस्ट जो है कट गया था, जिसकी वजह से काफी ज्यादा इसके बॉडी के अंदर बूस्ट के अंदर इस तरह से फ्री प्ले आया था, जिसकी वजह से सेल्फ से अजीब सा कराक कराक का साउंड आ रहा था। क्या जाएगा, बूस्ट कट जाएगा तो इसके अंदर काफी ज्यादा फ्री प्ले आ गया था, जिसकी वजह से प्रॉपर इसका जो बैलेंसिंग नहीं बन पा रहा था, एलिमेंट प्रॉपर बन नहीं रहा था, जिसकी वजह से सेल्फ से काफी ज्यादा कराक कराक का साउंड आ रहा था। और इस बूस्ट को हमने लेफ्ट से देख रहे नया बूस्ट डलवाए हैं, कार्बन सब देख रहे परफेक्ट सही है। एक यहाँ पे नट टूटा है तो दूसरी जगह से ग्राउंड दे करके सेल्फ का काम कंप्लीट कर दिया। सेल्फ कार्बन सब परफेक्ट सही है, सिर्फ और सिर्फ सेल्फ का ये बूस्ट कटने की वजह से सेल्फ का ये हाल हो गया, जिसकी वजह से सेल्फ से काफी तक कराक कराक का साउंड आ रहा था, जैसे लग रहा था कि सेल्फ क्लच टूट गया, सेल्फ वन वे टूट गया, बट वो सब प्रॉपर सही था। अब चलिए फटाफट से सेल्फ को असेंबल करते हैं, उसके बाद आप लोग को सेल्फ को मूव करके दिखलाएंगे। फ्रेंड देखिए, बाइक का सेल्फ जो था R15 का, और सेल्फ का काम मेरा फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए फटाफट से इसको कनेक्टिविटी यहाँ पे देते हैं और देखते हैं सेल्फ को मूव करके पहले जैसा साउंड आ रहा है या नहीं, क्योंकि पहले सेल्फ बाहर में भी मूव करते थे तो कराक कराक का काफी ज्यादा साउंड आ रहा था। यहाँ पे कहीं से भी हम ग्राउंड दे देते हैं बॉडी अर्थ। अब चलिए हम सेल्फ स्विच को करते हैं पुशअप। देखिए नॉर्मल अब सेल्फ से बिल्कुल भी कराक कराक का साउंड नहीं आ रहा। देखिए सेल्फ का एक नॉर्मल जो साउंड है वही साउंड आ रहा है। अब देख लीजिए सेल्फ से अब बिल्कुल भी कराक कराक का साउंड नहीं आ रहा है। तो अब चलिए फटाफट से बाइक में हम सेल्फ को असेंबल करते हैं और देखते हैं सेल्फ से स्टार्ट करके स्टार्ट हो रहा है नहीं, क्योंकि पहले देखे थे कि सेल्फ से बाइक स्टार्ट हो ही नहीं रहा था, क्योंकि सेल्फ का बूस्ट जो है कट गया था, जिसके वजह से सेल्फ का टाइमिंग परफेक्ट नहीं बन रहा था, जिसके वजह से सेल्फ लोड ले लेता है, यानी कि सेल्फ उसको पुशअप करते इंजन को मूव नहीं कर पा रहा था, जिसके वजह से मुझे तो लग रहा था कि सेल्फ रिप्लेस करना पड़ेगा, बट इसमें बूस्ट बनवाने के बाद सेल्फ जो हमारा प्रॉपर काम कर गया। अब चलिए बाइक में सेल्फ को असेंबल कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं सेल्फ से स्टार्ट करके बाइक सेल्फ से स्टार्ट हो रहा है या फिर नया सेल्फ इंस्टॉल करना पड़ेगा। फ्रेंड देखिए, बाइक का सेल्फ का काम मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। अगर हम लेफ्ट साइड से बात करें तो लेफ्ट साइड से बाइक का हमने आप देखिए मैग्नेट कवर सबको परफेक्ट सेटिंग कर लिया। अभी साइड वाला फाइबर ओपन है, मैग्नेट कवर को परफेक्ट हमने यहाँ पे सेटिंग कर लिया है। अब चलिए बाइक को फटाफट से हम यहाँ से इग्निशन ऑन कर लिया, देखते हैं बाइक को सेल्फ से स्टार्ट करके इस सेल्फ पहले जैसा करा करा का साउंड आ रहा है या फिर नॉर्मल सेल्फ से स्टार्ट हो रहा है। वाह देखिए, एक सेल्फ नहीं बाइक अब स्टार्ट हो गया। फिर से एक बार स्टार्ट करते हैं, बाइक एक सेल्फ में ही स्टार्ट हो गया। सेल्फ से कराक कराक का साउंड भी बिल्कुल नहीं आ रहा। पहले आप देखे थे जैसे ही बाइक का हम यहाँ पे सेल्फ स्विच को पुशअप करते थे, इंजन से कराक कराक का काफी ज्यादा नॉइज आ रहा था। अगर ऐसा साउंड आप लोगों के बाइक में आ रहा है, उस टाइम आप इस तरह से सेल्फ बूस्ट को चेकअप कीजिए। उसके बाद अगर सेल्फ बूस्ट वगैरह परफेक्ट सही है तो फिर आप एक बार सेल्फ का अंदर में जो वन वे लगा है, जो मैग्नेट में टाइट रहता है सेल्फ वन वे, सेल्फ क्लच जिसको बोलते हैं, उस क्लच का जो मैग्नेट में जो टाइट है सेल्फ वायरिंग, वो नट कई बार टूट जाता है, जिसके वजह से कराक कराक का साउंड आने लगता है। इन दोनों पार्ट को आपको चेकअप करना है। इसी तरह से और भी नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो फिर से हम आप लोगों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।